अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ सनिया सलाम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक हार्मनी। आज की वीडियो गेमर्स के लिए बड़ी खास आने वाली है क्योंकि उनके लिए एक कीबोर्ड हम लेकर आए हैं, मैकेनिकल कीबोर्ड। कीबोर्ड की एक ट्रेडिशनल लुक है जो हम शुरू से देखते आ रहे हैं, और जो गेमिंग के लिए है उनके लिए थोड़ा सा एडवांस करके बनाया गया है। जैसे कि गेमिंग के लिए ज़्यादातर इस्तेमाल होता है, गेमिंग पैड इस्तेमाल होते हैं। आज जिस कीबोर्ड का रिव्यू करने लगे हैं वो एक ट्रेडिशनल कीबोर्ड से ज़रा मुख्तलिफ होने वाला है। जैसे कि मैकेनिकल कीबोर्ड गेमिंग के लिए यूज़ होता है, मगर जो उसका स्टाइल है वही उसी तरह जैसे एक ट्रेडिशनल कीबोर्ड शुरू से अब तक हम देखते आ रहे हैं और उसी तरह का है। आज जिस कीबोर्ड का हम रिव्यू करने वाले हैं एक ट्रेडिशनल कीबोर्ड से काफ़ी मुख्तलिफ है। ये फुल जो है मैकेनिकल कीबोर्ड है, 2 in 1 गेमिंग है, जो कि 10,000 DPI का जो इसमें है। इसमें माउस प्रोवाइड किए गए हैं, 8 प्रोग्रामेबल बटन है इसके साथ, और फुल RGB और बैकलाइट के साथ है। और इसके साथ इसमें डिटैचेबल रिस्ट दिया गया है और काफ़ी अच्छी क्वालिटी का है। इसका हम रिव्यू करते हैं। इसमें 2 वेरिएंट आते हैं, एक आपको 2.4G वायरलेस के साथ मिलता है और एक वायर्ड के साथ मिलता है। बाकी दोनों की अगर लुक्स की बात करें तो दोनों ऑलमोस्ट जो है वो सेम ही है, वायरलेस और वायर्ड का फ़र्क है। और बाकी अगर आप परफॉर्मेंस की बात करें, मेरे ख्याल से दोनों की जो है वो तकरीबन एक दूसरे के बराबर ही है, कह सकते हैं इसको। तो इनमें से किसी एक का हम अनबॉक्सिंग करते हैं और आपको दिखाते हैं। अब क्योंकि गेमिंग करते हुए न्यूमेरिक वाला कीबोर्ड जो है बाज़ दफ़ा हैंडल करना बड़ा मुश्किल होता है, तो ये एक नया स्टाइल उन्होंने बनाया है। और ये इसका 2.4 गीगाहर्ट्ज़ का डोंगल है। इस कीबोर्ड का जो माउंट रेस्ट है वो मैग्नेटिक है, जो इजीली आपको उसको अटैच और डीअटैच कर सकते हैं। और इसकी सेसिस में जो है एक USB टू टाइप सी केबल दी है जो कि इस कीबोर्ड को चार्ज करती है कंप्यूटर के थ्रू। इसके अलावा इन्होंने स्पेयर कीज़ दी गई हैं। इनमें सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाली कीज़ हैं वो अगर आपके ख़राब हो जाते हैं तो इसको ओपन करने के लिए इन्होंने इनमें पैकेज में ही दिया हुआ है, यानी कि आप इसको इंसर्ट करके इजीली अपनी की को इजेक्ट कर सकते हैं। और ये आपका ओपनर है जो आपके स्विच को बाहर निकाल के यहाँ से और इजीली आप इसको खुद ही घर पे इंस्टॉल कर सकते हैं। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।